बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आज शाम रात के औकात में पंजाब के शुमाल मशरक़ी बालाई वस्ती इलाकों में और खैबर पख्तूनख्वा के बहुत से इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश और बहुत से मकामात पर तेज़ आंधी चलने का इम्कान है। इस दौरान कश्मीर GB में गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के, जबकि बलूचिस्तान और सिंध भर में मौसम गर्म और मरतूब रहने का इम्कान है। धूप की हिद्दत काफ़ी तेज़ होगी। आलमी मौसमियाती फैक्टर्स नासाजगार होने की वजह से मुल्क के बेशतर इलाकों में अगले 8 से 10 रोज़ तक मौसम गर्म और मरतूब रहने का इम्कान है। बारिश का ख़ास इम्कान नहीं, लेकिन मुल्क के बालाई वस्ती इलाकों में वक्फे वक्फे से बारिशें जारी रहने का इम्कान था। हम शाम रात के औकात में पंजाब में सियालकोट, नारोवाल, लाहौर, कसूर, शेखपुरा, गुजरांवाला, गुजरात, मियांवाली, सरगोदा, खुशाब, फैसलाबाद, टोबा टेक सिंह, जंग, भक्कर, मंडी, बहाउद्दीन, हाफिजाबाद, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, जेलम में बारिश का इम्कान। पंजाब के दीगर बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। इस दौरान खैबर पख्तूनख्वा में चित्राल, दीर, सवात, मालाकंड, शांगला, बोनीर, एबटाबाद, कोस्तान, मानसरा, पिशावर, हरीपुर, मर्दान, सवाबी, कुरम, लकीवरवत, डेरा इस्माइल खान, बन्नू, करक, वजीरस्तान में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। वेदर लवर्स, बारिशों का ये सिलसिला आने वाले 3 से 4 रोज़ तक वक्फे वक्फे से जारी रहेगा। हाजिर होंगे नई रिपोर्ट के साथ। अल्लाह हाफिज़।